सो हेलो गाइस, वंस अगेन वेलकम बैक टू माय यूट्यूब चैनल। सो गाइस, आज हम बात करेंगे Xiaomi 11 Lite NE 5G के बारे में। सो गाइस, आज का हमारा टॉपिक है साउंड एंड वाइब्रेशन से रिलेटेड। सो गाइस, देखिए अब अपने देश में किस प्रकार से साउंड एंड वाइब्रेशन से रिलेटेड कोई प्रॉब्लम को किस प्रकार से सॉल्व कर पाएंगे। सो गाइस, इस वीडियो में हम सब जानेंगे। सो गाइस, साउंड एंड वाइब्रेशन में आपने देखा होगा गाइस, अगर आपके देश में जो भी कॉल्स वगैरह आ रहे हैं, आप म्यूजिक सुन रहे हैं, गेम्स वगैरह खेल रहे हैं, उसकी साउंड अगर आपको सामने स्क्रीन पे अगर आपकी जो साइड वाली बटन्स होती है उससे अगर इंक्रीज़ नहीं हो रही या डिक्रीज़ नहीं हो रही, तो कहते आप अपनी सेटिंग्स में जाके इसे चेंज कर सकते हैं, कम ज़्यादा कर सकते हैं वहाँ से। तो कैसे आपको यहाँ पर सिंपली सेटिंग्स ओपन कर लेना है एंड के नीचे स्क्रॉल करके साउंड एंड वाइब्रेशन सिस्टम पे चले जाना है। सो गाइस, जैसे आप साउंड एंड वाइब्रेशन सिस्टम पे आते हैं, यहाँ पर आपके सामने कुछ इस प्रकार का इंटरफेस शो करता है। यहाँ पर आपको ऊपर 4 ऑप्शन शो करते हैं। या तो रिंगटोन चेंज कर सकते हैं, रिंगटोन वॉल्यूम जो भी अपनी डिफ़ॉल्ट में होती है उसे चेंज कर सकते हैं गाइज। अलार्म वॉल्यूम चेंज कर सकते हैं, नोटिफिकेशन वाली जो भी आपको वॉल्यूम जो सुनाई देती है उसे भी चेंज कर सकते हैं, इवेंट्स वाली वॉल्यूम भी चेंज कर सकते हैं। इनके नीचे आएंगे तो गाइज यहाँ पर आपको कॉल्स, रिमाइंडर्स एंड नोटिफिकेशन, अगर इसकी आपको कोई भी वॉल्यूम नहीं आ रही तो गाइज यहाँ से आप इसे इंक्रीज़ कर लीजिएगा। अगर आपके इसमें अलार्म वॉल्यूम है उसे इंक्रीज़ नहीं हो रही तो गाइज यहाँ से आप इंक्रीज़ एंड डिक्रीज़ कर सकते हैं। म्यूज़िक गेम्स वॉल्यूम यहाँ से आप डिक्रीज़ एंड इंक्रीज़ कर सकते हैं। इन गाइस थोड़ा नीचे आएंगे तो गाइस यहाँ पर आपको वाइब्रेट फॉर कॉल्स वाला ऑप्शन हो रहेगा, इसे ऑन कर लीजिएगा। सो गाइस, इससे होगा कि गाइस आपके डिवाइस में जब भी कोई कॉल्स वगैरह आएंगे आपका डिवाइस वाइब्रेट होगी, इनके आपको पता चल पाएगा। इनके नीचे आपको वाइब्रेट एंड साइलेंट मोड इसे भी ऑन कर लीजिएगा। सो गाइस, ये था आज का हमारा टॉपिक। उम्मीद है आपको वीडियो पसंद आई होगी। थैंक्स फॉर वॉचिंग। जय माता दी।